بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم بےحد تعریفیں اللہ جل شانہ کے لیے اور بےحد صلاۃ و سلام آقا علیہ الصلاۃ و سلام کی ذات پاک پر، آپ کی آل پر، اصحاب پر، ازواج پر، احباب پر۔ حاضرین محفل، یاران طریقت، خواتین و حضرات، اللہ کا شکر ہے کہ آج اس چلہ اور اس روزہ ریاضت کا آخری دن جو ہے اس کی نشست اللہ پاک نے ایک اور محبتوں بھری نشست عطا فرما کر اپنی محبتوں کو سمیٹنے کا ایک اور موقع فراہم کیا ہے۔ یقیناً یہ تین دن اور چار راتیں ایک جنت کی سیر تھی اور ہے، یہ ایک عشق کی وادی بسا دی ہے۔ سال میں تین دن جو آتے ہیں یہ اس کے عروج کے ہوتے ہیں، یعنی اس عشق کی وادی میں تین دن عروج عشق ہوتا ہے اور عشق کی دھمال ہوتی ہے۔ تقریباً 98% لوگ آج صحیح چارج ہیں، خوش نصیب 98% لوگ بالکل پر جذبہ اور سرشار ہیں، اور یقیناً یہ اللہ کی رحمت کی نشانی ہے، کیونکہ وہ اگر ایک دفعہ بھی بندہ لذت میں آئے تو دوبارہ لذت اس کی طرف سے انعام ہوتی ہے۔ ایک واقعہ مولانا روم لکھتے ہیں کہ ایک آدمی اللہ اللہ کرتا تھا، تو ایک دن شیطان آیا کہ تو اللہ اللہ کر رہا ہے، جواب کوئی نہیں آ رہا، تو وہ اس نے عبادت چھوڑ دی، اس رات کو نہیں اٹھا، تو خواب میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام بلکہ ایک بزرگ تشریف لائے اللہ کے ولی، انہوں نے کہا نادان تو نے کیا کیا ہے؟ اس نے کہا میں تو یک طرفہ ٹریفک تھی، صرف میں اللہ اللہ کرتا تھا، اللہ کی طرف سے تو جواب آ ہی نہیں رہا تھا۔ تو اس نے کہا جو ایک دفعہ تو اللہ کہتا تھا نا، دوبارہ اللہ جب کہتا تھا تو اللہ توفیق دیتا تھا، کہتا تھا مقصد یہ ہے کہ ایک دفعہ کہنا اللہ تیرا تھا، دوسرا اللہ کہنا اللہ کا تھا، وہ اللہ کا جواب تھا۔ یعنی ایک دفعہ تو اللہ کہتا تھا تو دوبارہ اللہ، یہ اللہ کا جواب آ گیا کہ اگر وہ توفیق نہ دیتا تو دوبارہ تو اللہ کہہ سکتا تھا۔ تو میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ ہر روز جو لذت دروں بڑھ رہی ہے، یہ شاید کس کا چہرہ پڑ رہی ہے، تو یہی چہرہ ہے کہ ایک دفعہ دیکھا تو سبحان اللہ، اللہ اپنی اس موج میں آیا، اپنی مستی اور عشق کی اس نے برسات کی، دوبارہ پھر کہہ دیا سبحان اللہ۔ پہلے دن بھی ایک بہت لذت تھی، دوسرے دن بھی، تیسرے دن بھی، یار چوتھا دن تو آؤٹ آف کنٹرول ہے۔ اور یہ ہر جگہ آپ محفل میں جا کے دیکھ لو، نعت خوان اور علماء حضرات، نقیب محفل پورا زور لگاتے رہتے ہیں کہ سبحان اللہ آکھو، چستا ہے جے بندہ خود منہ چ نکلے سبحان اللہ، خود نکلے اللہ، چس تو یہ ہے۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اتنا زور لگواتے ہیں نقیب محفل اور نعت خوان حضرات، تو بالکل ہر شعر پہ آنکھو سبحان اللہ، آنکھو سبحان اللہ، زور لگواتے رہتے ہیں اور کوئی کہنے کو تیار نہیں ہوتا، بلکہ پر باش ہو کے بیٹھے ہوتے ہیں۔ یہاں یہ عالم تھا کہ نقیب محفل بول رہا ہے، سبحان اللہ والے روک رہے ہیں، نقیب محفل بات کرنا چاہتا ہے، سامنے نعروں کی برسات ہو رہی ہے، نقیب محفل بولنا چاہتا ہے، سامنے دما دم کلندر ہو رہی ہے، نقیب محفل بولنا چاہتا ہے، سامنے دھمال شروع ہو رہی ہے۔ اب نقیب کو بھی بولنے کا ٹائم نہیں، شکراً شکراً کثیراً حمداً یا الہی تیرا شکر ہے کہ اب تیرے نام آئے تو کہنا نہیں پڑتا کہ مست ہو جاؤ، نام تیرا آتا ہی ہے زبان پہ کہ لوگ اور یہ چاہنے والے، یہ سارے کلندری مستواری خود بخود مست ہو جاتے ہیں۔ گویا یہ میں کلندریا اب خون میں سرایت کر چکی ہے۔ ایک بات یاد رکھو
पंजाबी में कहते हैं भरिया उस दा जानिए जिस दा तोड़ चढ़े, रल मिल सईयां पानी नू गईयां कोई कोई मुड़सी भर के, जिन्ना भरिया सर ते धरिया कदम रखन डर डर के। कि ये पानी भरने के लिए बहुत सारी सहेलियां आती हैं और उनमें से कोई कोई भर के जाती है। अब ये जो मन्नस का सीगा है ये अदबन और आजजी के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। इसमें भरने वाली एक लड़की भी हो सकती है और भरने वाली एक लड़का भी हो सकता है बतौर आजजी के, कि मैं तेरे दर दी बांधियां, मैं तेरे दर दी मंगतियां, और अगर आका के दर के सामने इससे भी कम आजजी की जाए तो और बेहतर है। जितना अपने आप को वहां हकीर समझा जाए तो और बेहतर है, क्योंकि अगर आका के चाहने वालों के दर के कुत्ते का ये हाल है कि गौसे आजम की एक जगह दावत हुई। अब मेरा ये मौजू जहन में रहे सही, क्योंकि बात अब शुरू हो गई है। हाँ, तो दावत हुई मेरे गौस पिया की रजी अल्लाह अनहो की, करोड़ों रहमतें बरस रही हैं अल्लाह और बरसाए अरबों खरबों उस तुर्बत पाक पर, उस कब्र पाक पर। मुझे भी एक दफ़ा वो ज़ियारत नसीब हुई कब्र अतहर की, बाकी सारी ज़िंदगी ही उनकी नसीब करदा है। तो आपकी दावत हुई तो एक कुत्ता था साथ, कि जो दरवेश जा रहे थे तो उसके लिए गाय का इंतज़ाम किया गया। उन्होंने कहा ये खा भी लेगा मोया मारेगा, लेकिन वो गौस का था खा गया। शेर आया, उसने शेर को भी लमलेट कर दिया। वाक्य लंबा मुख्तसर कर रहा हूँ। तो सुल्तान बहू रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि सगे दरगाह जी लाशो चुखा ही कुर्ब रब्बानी के बर शेरा शरफ दारद सगे दरगाह जी लाने। कि अगर तू चाहता है कि अल्लाह का कुर्ब तुझे मिले तो तू शाह जीलान के दर का कुत्ता बन जा, कि उस दर का कुत्ता जो है शेरों पर शरफ रखता है। तो मसला ये है कि अदब जितना किया जाए, आइजी जितनी की जाए, रल मिल सईयां पानी नू गईयां, जब सहेलियां सारी मिल के पानी नू पानी की तरफ गईयां, तो उन्होंने अपना जिन्ना भरिया सिर ते धरिया कदम रखन डर डर के। अव्वल तो सब ने भरा नहीं, जिन्होंने भरा उन्होंने वो घड़ा जो सर पे रखा, अब कदम जो एक एक उठा रहे हैं बड़ा डर डर के उठा रहे हैं कि जरा सा अनबैलेंस हुआ घड़ा गिर जाएगा पानी डुल जाएगा। तो एक ध्यान घड़े में है, एक ध्यान कदम पे है। ये मिसाल मियां मोहम्मद बख्श अलैह रहमत ने दी है एक सूफी के लिए, कि जब उसको ये खजाना मिल जाए, ये लज्जत दिल मिल जाए, तो अब ये है कि ध्यान उस लज्जत में रखे वो घड़ा जो भरा है, और हर कदम जो है वो गिन गिन के सही होश से हवास से फूक फूक के एक कदम रखे, एक कदम भी जरा सा डावा डोल हुआ घड़ा गिर जाएगा और घड़ा डोल जाएगा। तो भरिया उस दा जानिए जिस दा तोड़ चढ़े, जेड़ी गई है खूह ते पानी भरन, पानी भर लिया तो सही सलामत घर पहुंच गई है, भरिया उस दा जानिए। जब यहां से वहां अपनी कबर, वो जो एक जन्नत का एक बाग तुम्हारा इंतजार कर रहा है, क्यों? जिसने सच्चे दिल से अल्लाह का नक्श दिल पे जमा लिया है, उसकी कब्र इंशाअल्लाह जन्नत के बागों में से एक बाग है। वो बाग तुम्हारा इंतजार, तो उस बाग तक पहुंचने तक अगर कदम फूंक फूंक के रखा, ध्यान उसी लज्जत दिल पे रखा, तो इंशाअल्लाह फिर भरे औसत जानिए जिस तरह तोड़ चढ़े, वो भरा हुआ तुम्हारा तोड़ चढ़ गया। और रास्ते में अगर शैतान ने बहका दिया, इसके बहकावे की बड़े बड़े इसके भी तरीकेकार हैं, 1001 तरीका एक मिनट में ये बताता है, जहन में इतने ख्यालात देता है, और खाली अगर ये खुद पसंदी ही जहन में ठोक दे तो बाकी किसी वसवसे की जरूरत, इतना ही वो कह देना कि बस तू तो बड़ी शय हूं, तेन कहीं शे की जरूरत ही कोई, वो फिर भूल जाएगा। हे चीजें खुद ब खुद चीजें न छोड़,
वो बड़ों का कहा, मुर्शिद का कहा भूल जाएगा। क्या कहा मुर्शिद ने, जहन से जाता रहेगा, इसी खुद पसंदी में मार खाया जाए। मैं जानता हूं, जिस दिन ये जहन में आ गया कि मैं जानता हूं, उस दिन तुमने इल्म का दरवाजा अपने ऊपर बंद किया, फजल का दरवाजा अपने ऊपर बंद किया, रूहानियत का दरवाजा अपने ऊपर बंद किया, हिकमत और दानाई का दरवाजा बंद कर दिया। मेरी सरकार की महफिल में अगर बच्चा भी कोई बात करता था तो हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे, चुप हो जाओ, बच्चे की सुनो ये क्या कहता है। और दाना कहते हैं कि बच्चे जब बात करें तो गौर किया करो, हो सकता है इनसे भी कोई ऐसी चीज मिल जाए। सुकरात कहता है, मैंने तो जाहिलों की बातों को भी बड़े गौर से सुना कि जाहिलों की बातों में भी मैंने हिकमत पाई, नहीं तो कम अज कम वो जो काम कहते थे उसको मैं उल्ट करके देखता था तो मुझे सही दानाई का रास्ता मिल जाता था। तो जब अपने ऊपर दरवाजा बंद कर लिया जाए तो फिर समझो कि भरया होया पानी रुड़ना शुरू हो गया, जो भरा था वो निकलना शुरू हो गया। तो अल इल्म हिजाब अल अकबर, ये बड़ा पर्दा तो खुद इल्म होता है। कई दफा ऐसे जहन में आता है जब आदमी लिखा रहा हो ना कुरान की तशरी तफसीर हदीस की तफसीर और ये फलासफी और मंतिक और फिर इल्का और इल्हाम की दुनिया की बातें और वो वादी मस्ताना की बातें, तो लाजमी उस वक्त भी ये बुल्लू का पट्टा शैतान अटैक करता है। हालांकि ये अल्लाह की रहमत होती है और मुर्शिद की नज़र के कुरान अपनी मीनिंग्स को बयान करना खुद शुरू कर देता है। मार्फत की इतनी लहर इस कुरान की एक आयत में से निकलती है कि अकल दंग रह जाती है लिखते लिखते। उस वक्त भी अगर जहन में आ गया ना कि तू बड़ी शह है तो उसी वक्त समझे कि वो पानी डुलना फिर शुरू हो। इतना डर लगता रहता है, हत्ता के हलावत जिक्र में भी ये डर रहता है, क्योंकि शैतान बाज़ दफ़ा एक रोशनी भी पेश करता है, खुशबू और रोशनी ऐसे ही इसका पेश करता है। बंदा कहता है कि अब मैं वसल हो गया है मुझे, लेकिन वो भी एक झूठ होता है, उसको भी क्रॉस करना आगे जाना। अगर पक्के पानी तक पहुंच गया, पूरी हदों तक पहुंच गया, सवाल ही नहीं पैदा होता कि वो मुर्तद हो जाए या मरदूद हो जाए। वो कभी मरदूद बारगाह तरीकत नहीं हो सकता जो जिसका वसल हो गया हो, जो पक्के पानी तक पहुंच गया हो। मरदूद वही होता है जो अभी पक्का नहीं हुआ, अभी मंजिल तक नहीं पहुंचा, अभी नुक्ते आखर तक नहीं पहुंचा, रास्ते में वो रद्द हो जाएगा। क्योंकि एक दफा वो लकीर आ जाए अल्लाह के नूर की दिल पर, फिर जो कुछ भी तुम करते रहो वो मिटती नहीं है। गौस अल इशा कलंदर क्या कहते हैं कि अगर एक दफा वो लकीर दिल पे आ गई है तो फिर वो जाती नहीं है, फिर वो पक्की है, लेकिन उसका आना इतना आसान बात नहीं है। बड़े बड़े मुजाहिदे और मुश्किलात से निकलना पड़ता है, जब आ गई तो फिर वो जाती नहीं है। और ऐसी कोई लकीर वाले हों तो उनकी खुशबू, उनकी मजलस, उनका दीदार, उनकी निस्बत, उनकी सोबत, उनकी मुरीदियत ही असल चीज है। इस लकीर वाले के बगैर जो दीगर लकीर के फकीर हैं वो तो वैसे ही फारग हैं। और फी ज़माना जो भी है आप बेहतर समझते हैं जिन्होंने ये नशिस्तें अटेंड की हैं, मेरा ख्याल में उनको बहुत सारा इल्म कम अज़ कम असल और कम असल का हासिल हो चुका होगा कि जब इंसान अपनी उस खुद पसंदी और खुद इल्मी में आ जाता है तो उस वक्त वो समझता है कि अब कुछ किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। और हाल फिर जुनेद बगदादी जैसे शख्सियत के मुरीद का सा होता है कि फिर वो शैतान उसको उठाता है और रोज़ाना ले जाता है, वो समझता है कि मलाइका आके ले जाते हैं। तो एक दिन सरकार ने कहा कि मुरीद तो गया, उसको कहा लाहौल वाला पढ़, उसने कहा इन्होंने हसद किया है मेरे साथ, पर जब ले गए तो उसे पढ़ ही लूँ क्या है, तो जब पढ़ा लाहौल वाला दो तीन दफ़ा तो देखा क्या गंदगी के ढेर पर था। तो आप अंदाज़ा करें कि जब जुनेद बगदादी एक वक्त का गौस है, इतना पावरफुल आदमी और उसका मुरीद व खलीफा उसका, तो रद्द हो सकता है तो बाद में आने वाले किस बाग की मूली है। हजूर के मशायख में से उनका शुमार होता है। और उसी तरह हजूर गौसे आज़म के मुरीदैन में भी ऐसे वाक़ियात मिलते हैं, बड़े बड़े औरों के भी वाक़ियात मिलते हैं, उनके बड़े बड़े
नेक और कुरम याफ्ता मुरीद और खलीफे मुर्तद हो गए। उसकी वजह क्या है? जब वो खुद पसंदी और कहते हैं कि नहीं, मैं अब कामिल हो गया हूँ, अब मैं पूरा हो गया, मुकम्मल हो गया हूँ, अब मुझे शेख की ज़रूरत नहीं है। जो ही शेख से वो इनकार करता है, वो जो दरवाज़ा है मारफत और रूहानियत है उस पर बंद हो जाता है, जो दिल को और रूह को खुराक मिलती थी वो बंद हो जाती है थोड़े अरसे में, वो बल्कि फौरन ही वो रूहानियत से तो फारग हो जाता है। सामने चूँकि जो साथ मिले होते हैं वो कोई अल्लाह के वली थोड़े होते हैं, आम एक दुनियादार या उसके एक सादा लो इंसान आप समझें, वो उसके साथ चिमड़े रहेंगे, आखिर में जूते खा के वो भी भाग जाते हैं। और होता यह है कि उनकी दुनिया भी तबाह हो जाती है और आखिरत भी, कब्र भी गंदी हो जाती है। और जो ऐसा खलीफा या मुरीद मुर्ताद होता है वो तो एक मिसल खंजीर हो गया, उसकी तो दुनिया पहले चट हो गई और आखिरत गई। जो साथ मिलते हैं साथ उनका भी बेड़ा गर्क हो जाता है। हुआ किस वजह से? कि मैं जानता हूं, मैं समझता हूं, मुझे अब जरूरत नहीं। जब ये सवाल आएंगे तो फिर ए बंदे समझ ले कि तेरा बेड़ा गर्क हो गया और तू मरदूद होने के दहाने पे है। अगर इसी पे रुक गया तो फिर तू रद्द हो गया, मरदूद बारगाह तरीकत हो गया, मरदूद बारगाह इलाह हो गया। क्योंकि ये निस्बत उसके शेख ही की नहीं है, सिर्फ उसके शेख से उसके शेख तक और उसके शेख से होती हुई तमाम मशायख से होती हुई हजूर गौसे आजम तक और हजूर गौसे आजम से होती हुई मौला अली अलैहिस्सलाम तक और मौला अली से होती हुई जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक और नक्शबंदिया में है तो जनाब सिद्दीक अकबर तक और जनाब सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु से होती हुई रसूलुल्लाह तक। इतनी दरगाहों से, इतनी बारगाहों से वो मरदूद बारगाह तरीकत तब होता है कि जब हजूर से भी उसका इनराफ हो जाए बिलाखर। तो ये ऐसे आसान बात नहीं है कि मैंने एक छोटी सी बात कह दी। इस बात को जहन में रखो कि जब भी ये बात तुम्हारे जहन में आए कि मैं जो है वो शायद मुकम्मल हो गया हूँ, या मुझे अब किसी हदायत की ज़रूरत नहीं, या मुझे शायद अब किसी रहनुमाई की ज़रूरत नहीं, अब मैं और लोगों की रहनुमाई करूँगा, जब ये बात जहन में आना शुरू हो गई तो समझो कि जो शैतान और नफ्स है वो तुम्हें जहन्नम के गड़े में फेंकने के लिए रस्सा तुम्हारी टांगों में बांध रहा है। बस इतना ही है कि एक दफ़ा तुम्हें वो खींचेगा, तुम उसी जगह धड़म करके गिर जाओगे और तुम्हें घसीट के जहन्नम के गड़े में फेंक देगा। ऐसा गुमराही का और जहन्नम का वो गड़ा कि फिर बाहर निकलना बहुत मुश्किल है, शायद कोई इल्ला माशाल्लाह बच जाए, फिर वहाँ से बहुत मुश्किल होता है। तो मैं ये कह रहा था कि इतनी कोशिशें करने के बावजूद सामने कोई हलावत और लज्जत या बैठा हुआ मजमा महसूस नहीं होता। और इधर ये आलम है कि जो पढ़ने वाला पढ़ना चाहता है और इतनी लज्जत दिल है, इतना एक करंट और इतनी एक चार्जिंग हो चुकी है ईमान की, ईमान ताज़ा हो चुका है और इश्क को हरारत मिल चुकी है कि पढ़ने वाले का और नकीब महफल को बोलने का वक्त नहीं है, वो अपने उसी में ही लगे हुए हैं, या नारा है या सुबहान अल्लाह है या अल्लाह अल्लाह है या शेख का नाम है या धमाल है। वो धमाल भी दरअसल उसी का जिक्र है कि अल्लाह के लिए अगर कर रहा है तो फिर जिक्र खालस है। ये 3 दिन और 4 रातें मैंने कहा कि ये जन्नत की सैर में आप आए और अभी ये सैर आपकी जारी है, इंशाल्लाह हर साल ये सैर होती रहेगी। और ये जन्नत की सैर मैंने अपने आप से कहा, यह इसकी कोई हकीकत भी है। अहले इल्म हजरात बैठे हैं बहुत सारे, कोई सामने कोई जरा दूर। अक्का अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ सहाबियों, कभी कभी जन्नत की क्यारियों की सैर किया करो। तो साहबा ने कहा ऐ प्यारे मुस्तफ़ा आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत की क्यारियों की हम सैर करें कैसे? तो हजूर पुर नूर ने फरमाया जो अल्लाह का जिक्र है ये जन्नत की क्यारियाँ, ये जन्नत की क्यारियाँ हैं। तो ये जो सारा दिन हसबुनल्लाह व नेमल वकील,
और सल्लल्लाहु अला हबीबी मुहम्मदिन वाली वसल्लम और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह मुख्तलिफ सवा सवा लाख सब इन लेडीज़ ने और जेंट्स ने पढ़ा। ये सारा दिन रात जिक्र हुआ। क्या ये क्यारियाँ नहीं, ये तो गुलिस्तान बन चुका है, ये तो पूरा बाग बन चुका है, बल्कि जन्नत बन चुका है। और रात को अभी जो बैठे हैं, नाम किसका ले रहे हैं? अल्लाह का। इन बुजुर्गों के और हजूर अलैहिस्सलाम अम्बिया के वाकयात किस लिए है कि इनको अल्लाह ने भेजा? दरअसल ये भी अल्लाह का जिक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। नबी की तारीफ भी अल्लाह की है, वली की तारीफ भी अल्लाह की है, अली की तारीफ भी अल्लाह की है, कलंदर की तारीफ भी अल्लाह की है। तो ये सारी तारीफें तो अल्लाह की है, लायक ही वही है, लायक ही वही है। तो ये जिक्र नहीं तो क्या है? और फिर ये क्यारियां नहीं तो क्या है? और ये क्यारियां नहीं, ये सारी शक्लें फिर प्यारियां नहीं तो क्या है? तो मैं कहता हूं अब तो ये गुलिस्तान और गुलशन बन गया है। तो ये चार दिन एक जन्नत की सैर थी, जो बैठे जा, तीन दिन ये लज्जत उनके लिए थी और जिन्होंने ये अटेंड की महफिलें उनके लिए, कुछ रात को कुछ दोस्त अहबाब आते हैं, मुरीदान अटेंड करते हैं, ये भी ठीक है। लेकिन जो बैठे, रोजा रखा, जिक्र किया, मोहब्बत सीखी और मोहब्बत की और अल्लाह के लिए, यकीनन ये माशर में तुम्हारे लिए बड़ा सर्टिफिकेट है, बहुत बड़ा सर्टिफिकेट है। इसमें नमाज भी है, रोजा भी है, जकात भी है, और अगर देखा जाए तो दिल का हज भी है, क्योंकि मुख महबूब दखाना काबा तो हज जरूरी करिए। तकवा रख महबूबा वाला, चल दोबारा मिलिए जब सामने। वो मियां ममन साहब ने बड़ा जबरदस्त कहा, लेकिन अब एक बात जहन में आ रही है कि अब जो इतना दिन इकट्ठे बैठे हैं, अब अपने अपने घरों में जाएंगे, कोई यूरोप में, यूएस, यूके में, दूर दूर, और पूरे इधर अरब कंट्री तक और पूरे जगहों से आए हुए हैं, पूरे यानी वर्ल्ड आलमी एक इज्तिमा है। तो ये है कि एक मोहब्बत का फिर जो है ना वो एहसास एक होता है बशरी तकाजों के तहत, कि मिल के बैठे और जा रहे हैं, अगर सच्ची मोहब्बत है तो, बगैर किसी गर्जो गायद के, और कोई उसमें ऐसा कोई और इंटरेस्ट नहीं है, ओनली फॉर सोल एंड बाई सोल फॉर द सोल। सो अगर इसके लिए है रूहानी मोहब्बत, रूह के लिए, तो फिर मैं कहता हूँ कि रूह थोड़ी बेजार ज़रूर होती है कि इतना एक हर रोज़ की एक सोबत और फिर उसका जुदा होना। ये मोहब्बत में एक आंसू की बड़ी अहमियत है, और जो आंसू मोहब्बत में निकले, अल्लाह कहता है वो एक आंसू भी बख्श जा देता है, क्योंकि मोहब्बत अल्लाह की है, अल्लाह की मोहब्बत में निकला हुआ आंसू है ना। अल्लाह के लिए मोहब्बत होगी तो वो जो आंसू मोहब्बत में निकलेगा वही बख्शिश का जरिया बन जाएगा। और वो वक्त ऐसा होता है कि उस वक्त अगर दुआ मांगी जाए, पर बात फिर वो लालच में चली जाएगी कि अब वक्त आया तो मैं दुआ मांग लूँ, नहीं, उस वक्त अगर यार ही मांग लिया जाए तो काम बन जाता है, दोस्त मांग लिया जाए तो काम बन जाता है। लेकिन वो जो मंजर है ना, मिलना और बिछड़ना और फिर ये एक याददाश्त, एक सोबत और ये एक फिर एक याद जो है ना, बहरहाल किसी की भी हो, चाहे हजार बंदे की हो, चाहे एक लाख बंदे की हो, फकीर का दिल ही अल्लाह ने ऐसा बनाया कि एक लाख बंदे अभी हो ना तो उसकी मोहब्बत हो, तो एक लाख की याद एट अ टाइम ही आती है, और एक लाख उदासी भी एट अ टाइम आती है, और एक लाख का वो जोश व वलवला भी एट अ टाइम ही आता है। मुलाकात में एक लाख से एक लाख जज्बा, और जुदाई में उदासी एक लाख किस्म की, ये फिर फकीर का कल्ब होता है। तो इसको मियां मोहम्मद साहब ने बड़ा ज़बरदस्त बयान किया है कि कहते हैं कि इश्क जना दी हड्डी रचे रोवण कम ना मिलदे रोंदे बिछड़े रोंदे रोंदे टुरदे आराम
इश्क जना दी हड्डी रचिया रोवण कम ना मिल दया रोंदे बिछड़िया रोंदे रोंदे टुर दया जब वो महबूब महबूब से मिलता है उस वक्त भी रोना है, जब बिछड़ता है तो फिर भी रोना है। तो अल्लाह ने ये रोना जो है ये एक मकामे विसाल रख दिया है। आप किसी की याद में जब रोते हैं ना, बात वही है कि बात सच वालों की है, चूरी खाने वाले दो नंबर नहीं चाहिए, फिल्मी मोहब्बत नहीं, रियल लव, अनकंडीशनल लव। तो जब वो हिजर में जब वो रोते हैं ना, तो वो रोना उनकी तसल्ली कर जाता है, गोया ये विसाल की एक सिन्फ है, एक सिन्फे विसाल है ये अथरू। और मैं ये बताऊं कि अथरू और उथरू ये दो बड़ी जबरदस्त चीजें हैं। अथरू और उथरू, उथरू भी जब लगता है तो सांस बंद कर देता है, बंदा तड़पता है, और अथरू भी जब किसी की याद में तड़पे तो फिर ही निकलता है। माशाल्लाह, तो अथरू जो है, उथरू जो है ये तड़प पैदा करता है और अथरू तड़प के बाद आता है। तो ये भी एक किस्मे विसाल है। एक माई अंदर बैठी है हजूर सल्लम के हिजर में ना, गुनगुना रही है। जनाब उमर रात को गुजरे तो आवाज आई, आप अंदर तशरीफ ले गए। वो डर गई कि शायद मेरी आवाज बाहर गई है, और उमर जो हैं रजी अल्लाह हो इस मामले में सख्त थे डिसिप्लिन के, तो कहीं ये सरजनश होगी। लेकिन जनाब ने कहा तू डर नहीं, ओ वही लगी रहो जड़ा काम लगी पई, वही करती रह सरकार, सुनाऊ सुना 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 वही सुना, सुना। उसने जब वो फिर शुरू किया था, वो भी रो रही है तो जनाब उमर भी रो रहे। इतने सख्त दिल का मालक हिजर में रोया क्यों है कि अब विसाले मुस्तफा हो रहा है। अब वो अथरू जो है, वो आंसू जो है विसाले मुस्तफा करा रहे। और अगर ये देखा जाए तो ये शरीयत मुहम्मदी ही है, क्योंकि यहां पे वो शेर सुनना, वो अंदर जाना, ये सारा कुछ अल्लाह और उसके रसूल के लिए था, तो ये शरीयत ही थी। वरना शरीयत जाहिरी का एक जो पहला पहलू है वो अगर देखा जाए तो उसमें गैर महरम थे आप, वो गैर महरम औरत थी, रात के वक्त अकेली औरत के पास आपका जाके बैठ के सुनना नामुनासिब था। लेकिन उमर के लिए सब कुछ मुनासिब था कि शैतान उमर का नाम सुन के आज भी भाग जाता। शैतान आ नहीं सकता था। तो अपने भी वशार सुने और फिर वो इसी तरह ही। एक मिश्कात शरीफ की हदीस याद आ रही है, हजूर ने एक आदमी के साथ सफर किया। मैं कहता हूं कि उन लोगों की क्या नसीब और क्या किस्मत कि वो घोड़े पे आगे बैठा है मेरा प्यारा मुस्तफा सुबहान अल्लाह, वल्लैल की जुल्फों वाला और वद्दुहा के चेहरे वाला, वशम से वद्दुहा वल कमर इजा तलाहा, जिसकी शान में आयतें आईं। यानी देखें कि रब देखता गया और अपनी निशानियां जाहिर करता गया। आयत में ना क्या है निशानी, किसकी? अल्लाह की। अब अल्लाह की निशानी जाहिर हुई शक्ल महबूब में, या तारीफ शक्ल महबूब में, वो पीछे बैठा है। बात फिर उधर जाएगी, मैं आता हूँ फिर इसकी तरफ। ये मौजू जहाँ है ये फिर कर लेते हैं, क्योंकि ये इस चिल्ले की आखिरी रात है। और मैं कहता हूँ कि ये रात जो ही ख़त्म हो तो नवीदे सहर ये आपको
नवीद सुनाए, ये खुशखबरी सुनाए कि ऐ अल्लाह के बंदो, तुम्हारा बैठना और तुम्हारा मोहब्बत करना मुझे कबूल हो गया है, मुझे पसंद आ चुका है। हजूर घोड़े के पीछे हैं, क्या शान उस घोड़े की, उस बंदा वो जो चला रहा है घोड़े के बैठे, तो रास्ता था, तो हजूर कहते हैं कि तुम्हें को कुछ अशार आते हैं, तो उसने कहा जी नहीं मुझे अशार नहीं आते, पुराने बस ज़माने जहलीत के आते हैं, अभी सल्त के आते हैं। अभी सल्त एक ज़माने जहलीत का बड़ा बहुत बड़ा शायर था, ऐसे मुतनबी ऐसे अभी सल्त। तो चूँकि वो इस अलूम और फ़नून में अहले अरब जो थे ना, ये पूरी दुनिया को कहते थे ये गंगे हैं और हम ज़बान वाले हैं, ये इनकी बड़ी शुरू से एक अपनी टौर थी और अपना एक तफाखर था, फ़ख्र था कि इल्मियत में किसी को अपना सानी नहीं समझते थे। एक वक्त था कि अहले अरब की ये शान थी कि जो कलाम का एक मिसरा कह देते थे हाय हाय हाय, फिर मज़ा ही आ जाता था। इन्होंने ना सबा मौलकात साथ लटकी हुई चीज़ें वहाँ बैतुल्लाह ये है ना ऐसे लटका दी कि चैलेंज किया कि कोई आए हमारा इसके जो है जवाब दे। दुनिया में किसी की जरूरत नहीं हुई कि उसके मुकाबले का कोई कलाम लिख सके। इधर मुस्तफ़ा की बारी आई तो अल्लाह ने कहा यहाँ लिख के हुज़ूर को कहा कि लगा दो इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। बस अकलें दंग रह गईं और सारों ने कहा मा हाज़ा कलाम अल बशर, ये किसी बंदे का कलाम नहीं हो सकता, ये वाकई अल्लाह का कलाम है। तो अभी सल्त भी उन शोरा में से था, बड़ा टॉप का शायर। हजूर ने कहा कि कोई बात नहीं ज़माने जलियत के सुना शेर सुना। उसने एक शेर पना पढ़ा, हजूर को बड़ा ज़ौका फरमाया और सुना, दूसरा पढ़ा, तीसरा पढ़ा, चौथा पढ़ा, ताकि 100 से जायद अशार मेरे आका ने सुने। ये है आका का समा, आका का समा 100 से जायद आपने सुने। मैं ये कह रहा था कि वो जो अशार आपने सुने उधर जनाब उमर ने सुने और हिजर की कमी पूरा करने के लिए वो जो आंसू है और वो जो हिजर की तड़प है, वो हिजर की तड़प जो है उस हिजर के हालात को विसाल में कन्वर्ट करती है। तो आका चूँकि अल्लाह के महबूब और अल्लाह के आशिक भी थे, तो वो जो शेर पढ़ रहा था, मेरा ये पूरा यकीन है और है भी ये सच कि आका हर शेर से नूरे तौहीद की मोहब्बत को पा रहे थे, हर शेर से अल्लाह के लिए सुन रहे थे। 100 से ज़ायद सुनाता गया हजूर, मैं वे सफ़र भी हैं शेर भी सुन रहे। तो मैं कहता हूँ उस बंदे की क्या किस्मत, उस घोड़े की क्या किस्मत, उन राहों की क्या किस्मत, उन फिजाओं की क्या किस्मत जहाँ से महबूब जा रहा है, ज़मीन भी मुअत्तर है, फिजाएँ भी मुअत्तर हैं, सवारी भी मुअत्तर है, सवार भी मुअत्तर है, और जहाँ जहाँ वो चल के जा रहे हैं साथ साथ ऊपर से इन्नल्लाह व मलाइकातहु युसल्लून अला नबी, जहाँ जहाँ आप चल रहे हैं साथ साथ अल्लाह और उसके फरिश्ते वहीं वहीं दरूद भेज रहे हैं। अब हजूर पे भी बरकतें रहमतें नाजिल हो रही हैं, जिस जिस ज़मीन से गुजर रहे हैं उस ज़मीन पर भी बरकतें। कितनी शान है उन लोगों की। तो मैं ये कह रहा था कि इश्क जिना दी हड्डी रचिया रोवन कम उन्हा, तो वो रोते इसलिए हैं कि हिजर का जो सदमा है वो ख़त्म हो और उसमें कुछ खुशबुए विसाल हासिल हो सके, कुछ हम खुशबुए विसाल पा सके। तो ये इतने दिनों की जो एक रिफाकत थी, एक मोहब्बत थी और है और रहेगी, ये फिर जब ये सोबतें ख़त्म होती हैं, अपने अपने घरों का सफ़र अभी जैसे शुरू होगा और कल जाएंगे इसी तरीके से, तो ये अब आपने गौर कभी नहीं किया कि ये कौन से देश के तुम मुसाफिर हो, किस देश में आते हो, किस देश से जाते हो, वहाँ जाके अपनी फिर अपनी एक कुटिया से जाते हो, अपने घरों को चलाते हो, फिर साल बाद आते 10-15 दफ़ा तो तुम ये नहीं हो चुका है ये से रोज़ा। और मिशन सिर्फ मोहब्बत है किस में तमाम इंसानों तक, यानी अल्लाह रसूल से, अल्लाह के औलिया से और मुसलमानों से और तमाम बनी नौ इंसान से। और उसका फ़ायदा क्या है कि पूरे मुल्क को
पूरी आवाम को फ़ायदा है कि पूरे मुल्क को इस मोहब्बत का फ़ायदा पहुँचता है, पूरी आवाम को इस मुल्क का फ़ायदा पहुँचता है, हकूमत को, हमारी तमाम तर पाकिस्तान के तमाम जितने भी इसमें बरूए कार हैं सबको इसका फ़ायदा कि एक तरफ से तो ठंडी हवा आ रही है। दो चीज़ों से हमने जान छुड़ाई हुई है, एक सियासत से और एक फ़िरका वराइत से, एक सियासत से और एक फ़िरका वराइत से हम बहुत दूर हैं। हमारा मिशन इन दोनों चीज़ों से ही पाक है। अलबत्ता मैं ये बात पहले भी कहता हूँ, आप भी कह रहा हूँ कि जब भी कोई वक्त हो तो अपना हल्का और उसमें जो तुम्हारे काम पड़ते हैं फिर इधर आते हो तवीज़ लेने के लिए तो कोर्ट कचहरी ये वो, तो अपने अपने इलाके के बंदे जो हैं फिर ये जिसको जो पसंद हो या जिससे जिसकी मोहब्बत हो फिर उसको वो चुन लिया करे। लेकिन उसमें हमारा कोई नहीं आर्डर कि ये जो है ना तुम डॉक्टर साहब को दो या डॉक्टर शबाजी को दो या फलां कामदार को दो फलां को दो, हमारा इससे कोई तलक नहीं है। बाज़ लोग कहते हैं ना जी हमें अपने कारोबार हैं, हमारी ज़मीनें हैं, अपने अपने इलाकों में हमारे फिर मसाइल होते हैं तो हम सियासत से दूर तो हम तो कुछ करना तो होता है। वो बेशक आप करें, आपको कौन रोकता है, लेकिन अपने जहन से सोच लें कि जो तुम्हारा काम आए ये तुम्हारा अपना एक सवाब दीदी इख्तियार है, इसमें हमारा कोई आर्डर या अमर या हुक्म नहीं है। हमारा हुक्म एक ही है कि दिल को हमेशा अल्लाह के लिए तैयार रखो, हमेशा अल्लाह के लिए तैयार रखो और इस दिल की धड़कन में अल्लाह हू की सदा आए, बाकी सारा मां सवाल्ला जल जाए, सिर्फ और सिर्फ दिल से अल्लाह हू की सदा आए। बैत की जरूरत व फजीलत मौलाना एहसानुल करीम साहब अल्लाह पाक करम करें इन पे, इनकी किताब से मकतबा देवबंद से इनका तल्लक है, जैसा कि मैंने कहा वो मैं तसव्वुफ़ बयान कर रहा हूँ ताकि बहुत सारे लोगों को ये जो सवाल होता है कि ये कहाँ लिखा है या कहाँ नहीं लिखा, तो अब इसमें इसकी कोई गुंजाइश नहीं है तो कहीं भी इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं होता जितना बना दिया जाता है। बहरहाल इश्क मुस्तफ़ा के बग़ैर ज़िंदगी फजूल है। अगर प्यारे नबी की खिदमत गारी मुकद्दर में नहीं है तो उससे बढ़ के बर्बादी कोई नहीं है। अगर आका की आल का अदब नहीं है तो बिल्कुल मुसलमानी जलील है। आका के असहाब का अदब नहीं है तो मुसलमानी में बहुत बड़ा नक्स है। औलिया अल्लाह से कुर्बत व मोहब्बत नहीं है तो मुसलमानी नफ़ा नहीं देने वाली, फिर भी जलालत ही जलालत है। ये जो है ना मसलक मैंने आपको अपना बता दिया, तो ये अपनी किताब में मौलाना एहसानुल करीम साहब लिखते हैं ज़रूरत बैत की ज़रूरत व फजीलत में कि तीन बंदे जो हैं वो सैयदना शेख अब्दुल कादर जीलानी की खिदमत में जाने का उन्होंने इरादा किया। उन्होंने जब इरादा किया तो रास्ते पर जा रहे थे तो आपस में जब तारफ हुआ ना तो पूछने लग पड़े कि यानी एक भी घर से चला, दूसरा भी, तीसरा भी, रास्ते में वो मिले तो तारफ हुआ तो पूछने लगे भाई कहाँ जा रहे हो। जिफा शेख अब्दुल कादर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह के पास जा रहे हैं, सुना है कि वो बड़ा वली है। एक ने कहा इसलिए मैं आजमाने जा रहा हूँ कि वो वली है भी या नहीं है। अब बात सुने कि ये इंसान किस कैटेगरी के होते हैं, हमेशा वली रहा वली में शनासद के, वली को तो वली ही पहचान सकता है। ए आम बंदे उल्लू के पट्ठे, तू वली को कैसे पहचानेगा, तू अपना दुनिया कबर आखिरत सब कोई तबाह करने जा रहा है। उसने कहा मैं जा रहा हूँ देखने के लिए कि वली बना हुआ है भी कि नहीं, किसको गौसियत माब रजी अल्लाह। अच्छा दूसरे से पूछा, उसने कहा किस लिए जा रहे हो, कहने लगा कि मैं बहुत ज़्यादा मुसीबतों में फंसा हुआ हूँ इसलिए जा रहा हूँ कि शेख दुआ करेंगे तो मेरा मसला हल हो जाएगा। तीसरे ने कहा कि मैंने सुना कि शेख अब्दुल कादर बहुत बड़े वली कामल हैं तो मैं इसलिए जा रहा हूं कि मैं उनके जूतों में कुछ दिन गुजारने जा रहा हूं। एक ने क्या बकवास किया कि देखते हैं वो है यानी माज अल्लाह। दूसरे ने कहा मुझे परेशानी है, दुआ कराऊंगा तो अल्लाह हल कर देगा। और तीसरे ने कहा कि मैं तो जूतों में जिंदगी गुजारने जा रहा, कुछ दिन गुजारने जा रहा। वो तीनों शेख की खिदमत में पहुंचे, सलाम करके बैठ गए। उनमें से जो आदमी कहता था ना आजमाने जा रहा हूँ, हजरत ने उसका हाल अहवाल पूछा और उसे फिर वापस भेज दिया कि जा, क्योंकि वो बहुत बड़ा बना हुआ था ना तो अगले को तो पहले पता है कि ये कौन आ रहा है, बंदा है भी कि नहीं है,
शक्ल बंदे की होती है अंदर, या कुत्ता होता है या बिल्ला होता है या लूमड़ होता है या बकरा होता है या खंजीर होता है, वो तो कोई और चीज़ होती है। तो फ़कीर की नज़र उसके नफ्स पे होती है कि इसके नफ्स की अब शक्ल क्या है, तो वो उस तरह ही फिर वो अगर डील करना चाहे तो करता है, और अगर प्यार की दलील दे दे तो फिर बात हो, फिर बर्दाश्त कर लेता है। ये कौड़ा घुट भरण बड़ा मुश्किल होता है, कड़वा घूंट मुश्किल होता है, लेकिन अमर है करना है ऐसे ही। सारी ज़िंदगी एक फ़कीर की मुशक्क़त मेहनत शिद्दत में गुजरती है, गोया एक आग का दरिया क्रॉस करके अपनी मंजिल की तरफ रवान दवा होता रहता है। बार बार आग के समंदर आते हैं, दरिया आते हैं, पहाड़ आते हैं, उनको चीर के उस आग के पहाड़ से निकल के, भट्टे से निकल के, आग के दरिया को क्रॉस करके अपनी मंजिल की तरफ रवान दवा रहता है। फ़कीर की ज़िंदगी शिद्दतों और मुसीबतों और बीमारियों सख्तियों का मजमूआ होती है, लेकिन अंदर से वो ऐसा होता है, बाहर से वो उसका निज़ाम कुछ और किस्म का होता है कि अंदर और बाहर की दुनिया को लोग चेहरा देख के और समझते हैं, लेकिन उसके अंदर जो है कोई अंदर वाला मिले तो फिर उसको पता चलता है कि इसके अंदर क्या दर्द है, क्या मसला है, क्या दुख है। वो अंदर वाला ही उसके अंदर के हाल को जानता है, दुनियादार उसके चेहरे को देख के समझता है कि ये बड़ा फिट भी है, खुश भी है, लेकिन ये बात है कि वो जो कुछ भी हो जाए बड़ा फिट और बड़ा खुश होता है, ये नहीं कि नहीं होता। उसने जब सोच लिया कि कीती जान हवाले रब दे असा ऐसा इश्क कमाया हो, जब जान उसके हवाले कर दी, इश्क कमा लिया, तो फिर वो बातें कोई मैंने नहीं रखती, कोई शिद्दतें तकलीफें कोई कुछ भी नहीं रखती, उसका चेहरा हमेशा मोहब्बत से सरशार रहता है और दिल में सदा प्यार रहता है। तो वो जब गया तो सरकार ने फिर भी पूछा क्या हाल है, ठीक हो, खैरियत है, ये हाल अवाल पूछा और उसको भेज दिया। कहते हैं कि वो बंदा अपनी ज़िंदगी में मुर्तद हुआ, वापस गया, वो मुर्तद हो गया क्योंकि उसने गुस्ताखी की थी गौसे आज़म, मुर्तद हुआ और बिल आखिर कुफर पर उसकी मौत हो गई। ये फ़कीर से नहीं जाता, वो बंदा दरअसल खुदा से जाता है। उसको नहीं पता कि अल्लाह की रोशनी का एक मीनार था जिसके पास मैं गया, एक रोशनी के अल्लाह के नूर के पास गया, वहाँ से मैंने अगर इन्हराफ किया तो फिर वो मुर्तद हुआ और बिलाखिर उसका एंड जो है वो कुफर पे हुआ, क्योंकि उसके दिल में औलिया अल्लाह का बुग्ज था। ये लिख रहे हैं मौलाना साहब, और इनके बारे में इधर उधर की बातें भी करता था, जैसे कि आज भी बहुत सारे बदबख्त औलिया अल्लाह के लिए दिलों में बुग्ज रखते हैं, कीना और हसद रखते हैं, बुराई रखते हैं, और उनके मुतल्लक इधर उधर की बातें भी करते हैं, आप लोग सारे सुनते रहते हैं। दरअसल ये लोग उसी ज़ुमरे में आते हैं कि बिल आखिर खात्मा बिल ईमान भी मुश्किल हो जाता है, अल्लाह बचाए। और जिसने कहा था कि मुसीबतों में घिरा हूँ, दुआ करवाने जा रहा हूँ, अल्लाह ताला ने उसकी मुसीबतें दूर कर दी। अब वो जो तीसरा बंदा था जिसने कहा था मैं इनके कदमों में कुछ वक्त गुजारने जा रहा हूँ, वो सरकार के पास फिर रह गया। आपने कहा तो इधर ही टिका रहो, वहाँ ही टिक गया, खिदमत करता था, हजूर का चेहरा देख देख के खुश होता था, उसी खिदमत में उसने ज़िंदगी गुजारता रहा। फिर एक वक्त आया कि आपने उसको नवाजा और वो हजूर गौसे आज़म के खुलफा में शुमार हो गया, आपने उसको अपनी खिलाफत दी, और गौसे आज़म की खिलाफत भी कुतुबियत से कम नहीं है, कम अज कम आपने उसको मुर्शिद बना दिया। तो कहने का मकसद कि जब फकीर के पास आओ तो अपना ये निज़ाम सोच लो कि हम दिल में क्या लेके जा रहे हैं, तुम जो दिल में लेके जाते हो वही उसी किस्म का तुम्हारे साथ अल्लाह पाक बिहेव करता है। अगर फकीर के पास अच्छी तमन्नाएं लेके जाते हो तो अल्लाह पूरी कर देता है, और अगर हसद और बुग़्ज़ कीना हो तो फिर अल्लाह बेहतर जानता है दिलों के हाल, बेहतर हाल वो जानता है, वो फिर उसी हाल के मुताबिक हशर करके भेज देता है। फिर गौसियत माब के मुतल्लक
लिख रहे हैं ये मौलाना साहब अकोड़ा खटक से, इनका तल्लक वो जो बहुत मशहूर दरसगाह है ना दारुल उलूम हक्कानिया, वहाँ से इनका तल्लक है। बड़ी बात है, इन्होंने ये जो बातें लिखी हैं ये आम बातें नहीं हैं, ये बंदा बहुत सूफी आदमी है, हैरान कन बातें हैं। ये कहते हैं कि शेख मुहद्दस दिलवी, उनका वाक़या ये नकल कर रहे हैं मौलाना साहब कि वो लिखते हैं कि हजूर गौसे आज़म की एक हकायत लिखी है। अब ये लफ्ज़ जो है हजूर गौसे आज़म, ये वो लिख रहे हैं कि इनों की हकायत लिखी है, इनके खादम की रवायत है, उनका खादम रवायत करता है उन खादम, एक बार अखीर शब में हजरत उठे, कौन गौसे आज़म सरकार, वो कहता है मैंने सोचा कि शायद तहज्जुद पढ़ने के लिए उठे हैं, चुनाचे आपने तो चलना शुरू कर दिया, चलते चलते जो बाहर का दरवाज़ा है बिल्कुल मेन रोड पे, वहाँ पहुँचे तो उसका वो ताला लगा हुआ था। वो कहते हैं मुझे इतला मैंने नहीं होने दी, मैं आराम से उठ के तो मैं भी पीछे पीछे चल पड़ा, जब मैंने पहले तो सोचा ना तहज्जुद पढ़, फिर देखा ये तो बाहर जा रहे हैं, मैं आहिस्ता आहिस्ता मैं पीछे चला जा, खादम था ना प्यार था, पता तो सरकार को था लेकिन आपने मना नहीं किया, शायद ये आज रवायत हम तक पहुँचनी थी। अच्छा, आप सीधे शहर पनाह के फाटक पर पहुँचे, बाहर जो फाटक था, आपकी करामत से शहर पनाह का जो कुफल था ना ताला, वो खुद ब खुद टूट गया, खुल गया, खुल कर गिर गया खुद ब खुद ही। अब हजरत ने कबाड़ को खींचा और दरवाज़ा खोल दिया, बाहर आपने चलना शुरू किया, चांदी कदम आप चले थे तो एक बड़ा सा शहर नज़र आया, बगदाद के अंदर ही बड़ा सा शहर नज़र आया, हालांकि बगदाद के करीब तो इतना कोई बड़ा शहर था ही नहीं। वो लिखते हैं उनका खादम, खादम जब उस शहर में दाखिल हुए तो एक मकाम पर पहुंचे, वहाँ एक मकान था, उसके अंदर गए तो चंद आदमियों का एक मुख्तसर सा मजमा था और एक मसनद पर तकिया लगा हुआ था, जैसे किसी की आमद का इंतज़ार हो रहा हो। आपको देखते ही सब ताजीम के लिए उठे। अब साबित हुआ कि अल्लाह के बंदे का के लिए ताजीम के लिए उठना, ये हमारे अबाव अजदाद बल्कि मुतकद्दमीन औलियाए कराम की और मुतकद्दमीन उलमाए कराम जो उलमाए हक थे, ये उनका तरीका था कि अगर कोई आलम दीन या आलम रब्बानी सूफी फ़कीर अल्लाह का वली आता था तो उसका उठ के इस्तकबाल करते थे। तो ये बात आज की नहीं है, ये बात पुरानी चली आ रही है और उन्होंने पुरानों से ली, गोया पीछे से चली आ रही है। ताज़ीम के लिए खड़े हो गए, खड़े हो गए और जैसे हजूर जो ही गए आपको मसद पे बिठा दिया गया, हजूर को से आज़म को सुबहान अल्लाह सुबहान, फिर इशारों से कुछ अर्ज मारूज की, इशारे अब शुरू हो गया, बात नहीं अब ये बोली और है, ये जो कुतुबों और गौसों की बोली होती है मैजूबीन की मस्तों की, ये बोली और होती है, आपस में बात करेंगे किसी को कोई पता नहीं चलता कि क्या हो गया है, उधर से वो हर चीज़ उलट पलट हो रही होती है। सो चाहे उधर तख्ता पलट जाए, लाल शहबाज कलंदर ने यूं ही किया था ना, ये ट्रे थी ना, थी ये ऐसे किया, वो आपस में जो अर्ज़ो मारूज इशारों से चल रही थी, जिसको हजरत ही समझे, फिर कुछ देर के बाद एक हुजरा खुला और अंदर से एक जनाजा निकला, उसी कमरे के अंदर से, जिसके हमराह भी आदमी थे अंदर, उसके साथ भी कुछ बंदे थे और इनमें एक बूढ़े नूरानी शक्ल वाले एक बुज़ुर्ग भी थे, उस जनाजे के साथ बाहर निकले। आपके सामने जनाजा रखा गया हजूर गौसपा के सामने, आपने जनाजा पढ़ाया, फिर जनाजा सरकार ने पढ़ाया, फिर वो लोग जनाजा लेकर चले गए। अच्छा, जब वो चले गए फिर जिन्होंने इस्तकबाल किया था हजरत के इर्द गिर्द वो बैठ गए, सरकार के इर्द गिर्द बैठ गए और बातें की, और इस पर शेख उस वक्त गर्दन झुका कर मुराकब हुए, जब उन्होंने कुछ बातें की ना हजूर गौस पाक ने गर्दन झुकाई और मेडिटेशन किया। थोड़ी देर गुजरी थी मेडिटेशन करते, थोड़ी देर गुजरी थी कि एक जन्नार जनारदार, जन्नार होता है वो गले में जो उन्होंने हिंदुओं ने पहना, ईसाइयों ने पहना, जन्नारदार शख्स ईसाई लिबास पहने हुए हाजिर हुआ। आपने अपने दस्ते मुबारक से उसका जन्नार तोड़ दिया और कलमा शरीफ पढ़ा कर उसको मुसलमान किया, फिर हाजरीन से इरशाद फरमाया कि ये है फिर, इतना हजूर गौसे आज़म का बहुत बड़ा वाकया ये कि एक ऐसी जगह पे पहुंचे जहाँ पे कुछ लोग जमा थे, अंदर से जनाजा है, आपने पढ़ाया, फिर उसके बाद सारे इकट्ठे हुए, इशारों में कुछ बातें हुई, आपने मुराकबा किया मेडिटेशन, एक जनारदार शख्स आया, आपने जनार तोड़ के कलमा पढ़ाया और फिर कहा ये है फिर।
फिर हजरत उस जगह से अपने घर लौट आए। खादम को इसी हैरत में सुबह हुई कि या अल्लाह ये किस्सा क्या है, ये रात को हुआ क्या, ये किधर गए, क्या हुआ ये। चुनाचे मैंने शेख से दरियाफ्त किया, वो कहता है कि क्या मामला है। तो आपने फरमाया वो शहर मूसल था जो बगदाद से बहुत दूर है, लेकिन हक ताला ने मेरे लिए उसे बिल्कुल करीब कर दिया था। अब मूसल कहाँ और बगदाद कहाँ, हम गए हुए हैं, आपको पता है कि मूसल कितना दूर है, बगदाद कहाँ दूर है। अल्लाह ने जो है ना वो सारा कुछ नेड़े करीब कर दिया। हाय हाय हाय। अब भी अगर कोई ना समझे तो फिर मैं क्या उसको समझाऊं कि जो हो जौके यकीन पैदा तो कट जाती है जंजीरें। और यकीन भी नहीं मिलता, अगर यकीन मिल जाए तो उसको जौक नहीं मिलता। पहले यकीन हासिल कर, फिर यकीन को जौक दे के देख, फिर देख के जंजीर त्रुटती है या नहीं त्रुटती। फिर त्रुटेगी ना, फिर टूटेगी ना। तो वो शहर मुसल था जो बगदाद से बहुत दूर था, लेकिन अख्ताल मेरे लिए उसे बिल्कुल करीब कर दिया। वो मजमा जिन्होंने मेरा इस्तकबाल किया वो सारे के सारे अबदाल थे, सारे अबदाल थे। उनमें से एक करीबुल मर्ग था जिसका जनाजा पढ़ाया गया, और वो नूरानी शक्ल वाले हजरत खिजर थे, वो जिन्होंने कहा था ना कि हजरत जनाजा पढ़ाई औरत, और जिनसे बातें वगैरह भी बातें, वो हजरत खिजर थे। उस जमात ने बातनी तौर पर मुझे इतला देकर दरियाफ्त किया कि इसकी जगह कौन अबदाल मुकर्रर किया जाए। अब वो चूँकि 40 अबदाल तो वो थे, और एक हजरत खिजर भी थे उनमें, तो अब उन सारे मीटिंग कर रहे थे कि हम में से तो एक जाने वाला है और फौरन ही अबदाल वहाँ बनना ज़रूरी है। सारा एक कारहाए कुदरत जो है ये चलाता अल्लाह पाक इनके ज़रिए है, तो ये सारा निज़ाम धर्म भरम हो जाएगा, तो फौरन हमने बनाना है और ये काम गौसियत माब का है। तो हजरत खिजर और इन सारों ने बातनी तौर पर टेलीफोन किया, बातनी मोबाइल से रिंग किया, किसको, वो जो नंबर था एक नंबर गौसे आजम सरकार का, उस पर 11 नंबर पे, 11 नंबर पे डायल किया, वहां पैगाम भेजा कि अब हम क्या करें, एक जाने वाला है और दूसरा जल्दी बनाना है, निजाम खराब होगा। इधर गौसे आजम आधी रात हो चुकी थी, उधर पैगाम पहुंचा बातनी तौर पर, आप उठे और चल पड़े और पहुंचे वहां। वहां पहुंच के फौरन उसका जनाजा पढ़ाते ही अब वो पीछे बंदा को नहीं नजर आ रहा था जो मकामे अब्दालियत पे फायज हो। तो उन्होंने कहा एक मैंने ईसाई देखा जो उस वक्त एक नसरानी था जो सलीब की पूजा कर रहा था, जो सलीब की पूजा कर रहा था, वो हुक्म हुआ। मैंने कहा या अल्लाह अब क्या करूं, अब्दाल फौत होने को है और मुझे उधर से इंडिकेशन मिल गया कि फौरन इसका जो है वो चेंज किया जाए, नया अब्दाल बनाया जाए, और सामने बंदा है कोई नहीं। वो सामने अभी उस लिस्ट में कोई औताद से ऊपर तरक्की होती है, तो अभी इस काबिल कोई नहीं कि औताद से तरक्की देकर उधर किया जाए, वो इस काबिल ही कोई नहीं है। उधर से बंदा भी जा रहा है, बंदा भी बनाना है, आगे बंदा है भी कोई नहीं। उधर से वो मैसेज भी आया हुआ है, आप पहुंचे सारा कुछ काम करने के बाद। अब आपने ना फौरन क्या किया कि हक सुबहानों की तरह ऐसे फिर मेडिटेशन किया। जो ही मेडिटेशन किया तो इरशाद हुआ कि कुस्तनतुनिया जो है उसका एक गिरजा घर है, उसमें एक नसरानी सलीब की को पूज रहा है, उसको कर दिया जाए, ये आर्डर आया अल्लाह की तरफ से, उसको कर दिया जाए। तो उसी वक्त जो नाब ने उसको खींचा, वो अपने जनार समेत ही वहाँ पहुँचा, आपने तोड़ा, कलमा शरीफ पढ़ाया और साथ ही अबदाल बना के वहाँ बिठा के आ गए। अब यह हुआ कि वो उसको अफदाल बना दिया गया, और वो काम जो कर हाय जमाना था वह फिर वो होना शुरू हो गया। इसको खुतबात हकीमुल उम्मत में नकल किया गया है, इस वाक्य को अशर अली थानवी साहब ने इसको नकल किया है, और इन मौलाना ने अपनी इस किताब जो है ज़रूरत व अहमियत, बैत की ज़रूरत और अहमियत, बैत की ज़रूरत अहमियत इसमें नकल किया है, लेकिन इस अशर थानवी साहब ने भी नकल किया हुआ है। बहुत अथेंटिक वाक़ है इससे, और इससे बढ़ के कोई और शान वलायत क्या होगी, और इससे बढ़ के और वलायत को मानना भी क्या होगा, इससे बढ़ के शान वलायत भी क्या होगी, और शान वलायत को इससे बढ़ के और मानना भी क्या होगा। ये वाक्य मैंने पढ़ा, मैं हैरान हो गया, और वो हवाला इसको शेख अब्दुल मुहक्क, शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के उससे वो नकल कर रहे हैं, तो गोया मुकम्मल हमारी जो असनाद इसमें दुरुस्त हैं।
अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये आप देखेंगे एक गौसे आज़म सरकार की क्या शान है, जिनका ये सिलसिला है कादरिया, जिनका ये सिलसिला है कादरिया, आपकी ये शान। अल्लाह पाक जिसको नवाज दे फिर इस तरह नवाज देता है। इसी तरह ख्वाजा नक्शबंद का एक वाक़िया है कि आप जो है बैत के बाद अपने शेख सैयद अमीर कलाल के साथ वाले हना मोहब्बत थी, तो उस मोहब्बत इस हद तक पहुँची कि एक दफ़ा जो है एक दिन अपने शेख से मुलाकात के लिए जा रहे थे, रास्ते में एक फारसी बान था, फारसी बान उससे मुलाकात हुई जो फारसी में बातें करता था, मगर हजरत ने उसकी तरफ कोई तवज्जो ही नहीं की और आगे चले गए। जब शेख जो है वो पहुँचे किन के पास, अपने मुर्शिद सैयद अमीर कलाल की खिदमत में हाज़िर हुए, सैयद अमीर कलाल की खिदमत हाज़िर हुए, तो उन्होंने फरमाया कि रास्ते में जिस शाह सवार जो वो जो फारसी बोलने वाला था जिससे आपकी मुलाकात हुई, वो तो खिजर थे, हजरत खिजर थे, वो बात करना चाहते थे आपसे, तो तुमने तवज्जो क्यों नहीं की। तो ये उनके मुर्शिद उनको कह रहे हैं। अब वो शाह नक्शबंद कहते हैं कि हज़रत ने फरमाया, शाह नक्शबंद ने फरमाया, मैं आपकी तरफ मुतवज्जे था तो दूसरे आदमी की तरफ कैसे तवज्जो करता। देखिए ना, मुरीद और पीर कहते हैं ना क्या होता है, तो ये एक झलक देख लो कि शाह नक्शबंद के मुर्शिद सैयद अमीर कलाल रास्ते में जाते हुए खिजर मिले, फारसी बोल रहे थे, बस हेलो आए करके निकल गए, कोई तवज्जो खास नहीं की। जाते हुए उधर मुर्शिद ने सैयद अमीर कलाल ने कहा रहमतुल्लाह अलैह ने, कि इतनी बड़ी हस्ती थी रुक जाते बात ही कर लेते, वो खिजर थे। कहा हजरत मैं खिजर को क्या करता, मैं तो आपकी तरफ मुतवज्जे था। इतना तसव्वुर शेख, फिर उसका नतीजा है कि एक सिलसिले के बानी शाह नक्शबंद कहलवा रहे हैं, पूरे एक सिलसिले के वो बानी बने। मुर्शिद की मोहब्बत ने उनको ये अरूज और कमाल बख्शा कि फनाफ शेख हुए, फनाफ रसूल हुए, फनाफ अल्लाह और बकाबिल्ला की मंजिल को पाकर एक सिलसिले के बानी यानी नक्शबंदिया सिलसिले के बानी मुकर्रर हुए, और आज उनको कहते हैं शाह नक्शबंद रहमतुल्लाह अलैह। तो ये होती है इरादत, ये मोहब्बत शेख, और आपस में ये एक निज़ाम होता है पीर और मुरीद का। अब ये अपने एक देवबंद का वाक़या बयान करते हैं कि वहाँ एक मौलाना हबीबुर्रहमान साहब थे, मौलवी अहमद हसन अमरोही और मौलवी फखरुल हसन गंगोई के दरमियान कोई जंग हो गई, आपस में मुकालमा हुआ, बहुत जो है ना चश्मक थी और वो रौला बड़ा मुखासमे तक और वो तनाज़े की सूरत अख्तियार कर गया। इसमें मौलवी महमूदुल हसन साहब एक थे जिनको शेखुल हिंद कहते हैं, शेखुल हिंद कहते हैं, वो जो थे ना वो झगड़े में शरीक तो नहीं थे, लेकिन हुआ ये कि वो जो है ना एक तरफ झुक गए, उन दो में से एक के साथ लग गए, झगड़े में शरीक नहीं थे लेकिन उन्होंने देखा तो एक एक साइड ले गए, एक ही साइड एक तरफ लग गए, एक तरफ लग गए, कौन महमूदुल हसन साहब। फिर क्या हुआ कि सुबह फजर थी तो मौलाना रफीउद्दीन साहब वहाँ थे, उन्होंने बुलाया मौलाना महमूदुल हसन साहब को अपने हुजरे में, उन्होंने बुलाया। जब आप वहाँ गए तो मौलाना रफीउद्दीन साहब ने फरमाया पहले मेरा ये रुई का लिबास देख। मौलाना ने देखा तो तर था, सारा तर था, खूब भीग रहा था। ठीक, फरमाया वाक़या ये है कि अभी अभी मौलाना नानोतवी जसद अनसरी के साथ मेरे पास तशरीफ लाए हैं, जिसमें एकदम पसीना पसीना हुआ, ये उसकी वजह से मेरा जिस्म गीला है और मेरा सारा लिबास तर हो गया, और फरमाया कि महमूदुल हसन को कह दो कि वो इस झगड़े में न पड़े, बस मैंने ये कहने के लिए बुलाया था। अच्छा, इसमें ये मैंने कहा कि देवबंद का एक वाक़या है, लेकिन इसमें जो एक बात जाहिर है कि ये बता रहे हैं कि वो अपने जसद अनसरी जो था हज़रत नानोतवी उसमें जाहिर हुए, और उन्होंने कहा कि महमूदुल हसन को बुला के कह दो कि इस झगड़े से बच जाए। तो इससे ये पता चलता है कि अगर कोई अल्लाह का सच्चा वली हो तो वो जसद अंसरी के साथ तशरीफ ला सकता है। ये बताना ज़रूरी था। इसको हकायत औलिया में अशरफ अली थानवी साहब ने नकल किया हुआ है। इसी तरीके से एक और वाक़या इसी किताब में दर्ज है कि जब मुर्शिद आलम साईं फतेह अली का एक वाक़या सुनाया करते थे कि हज़रत ख्वाजा सिराजुद्दीन की खानकाह में एक आदमी फतू नामी बिल्कुल अनपढ़ जाहिल था, उसे कुरान भी नहीं पढ़ना आता था, मगर जब
मगर जब हजरत की खिदमत में रहने लग गया तो उनको वहाँ पर कई एकड़ ज़मीन मिली हुई थी। फतू कहने लगा, हजरत अगर पहाड़ को फलां जगह से काट दिया जाए तो ये पानी रुख बदल लेगा और आपकी ज़मीन करामत बन जाएगी। हजरत ने फरमाया, ये तो बहुत मुश्किल काम है। कहने लगा, आप बस आप इजाज़त दें। वो फतू कहने लगा, अच्छा। हजरत ने इसकी सच्ची तलब देखते हुए इजाज़त दे दी। चुनांचे फतू ने कुदाल यानी वो कई जिसको कहते हो हाथ में ली और वहाँ जाकर चट्टानों को तोड़ना शुरू कर दिया। लोग आकर पूछते, फतू क्या कर रहे हो? वो कहता, पहाड़ काट कर दरिया का रुख मोड़ना चाहता हूँ। अब ये कोई है बात कर रहे हैं? सुने आप और देखें, देखें आप सुनेंगे ये क्या मोहब्बत की बातें हैं, क्या मोहब्बत की ताकत होती है, क्या मोहब्बत की ताकत होती है। तो उसने कहा, मैं पहाड़ का रुख मोड़ना चाहता हूँ। लोग हंस कर चले जाते और कहते, लोग ऐसे ही कहते हैं कि बेवकूफ़ मर गए, देखो वो सामने मौजूद है। अच्छा, फतू किसी की बात पर कान ना धरता, किसी की बात पर फतू कान ना करता, बस अपने काम में लगा रहता। तेशे की हर ज़रब ऐसी होती जैसा कि वो दोस्त के वसल का जाम पी रहा हो। हर तेशे के वो जो मारता ना, जैसे मोहब्बत का एक कटोरा मिल रहा उसे, जाम एक कटोरा। अच्छा, वो तेशे मार रहा था और मोहब्बत की लज्जतें उठा रहा था। एक वक्त आया कि पहाड़ का हिस्सा कट गया और दरिया का रुख बदल गया और हजरत की ज़मीन काबिल काश्त हो गई। इस वाक्य के कुछ दिन बाद हजरत ने मकान बनवाने थे, चुनाचे मिस्त्री काम पर लगा दिए। मिस्त्री तो दोपहर के वक्त आराम करते, मगर फतू सोचता कि मिस्त्री के उठने के बाद मैं अगर गारा बनाऊंगा तो उस वक्त तो वक्त ज़ाया हो जाएगा। चुनाचे जब मिस्त्री सो जाते तो उस वक्त वो गारा बनाता फतू, और किसी को पता नहीं होता था। एक दिन हजरत ख्वाजा साहब रहमतुल्लाह अलैह ने दोपहर के वक्त उठे, बाहर देखा, धूप की वजह से सब सोए हुए, अकेला आशिक गारा बना रहा था। आपने एक आदमी को भेजा कि इसको बुला कर ले आओ। उस आदमी ने जब जाकर कहा तो फत्तू डर गया, शायद कोई कोताही हो गई है। कहने लगा, मैं बदन धो लूँ और कपड़े बदल लूँ, फिर आता हूँ। हजरत ने फरमाया, ऐसे ही आ जाओ। आपने उसी वक्त सीने से लगाया और सिर अता फरमा दिया। और फिर फत्तू साईं जो था, वो जो फत्तू साईं था, फिर साईं फतेह अली बन गया और लोगों में फैज देने वाला बन गया। अल्लाह पाक करम करे ये नस्बतों को और इन मोहब्बतों को समझने की तौफीक अता करे। मैं कहता हूँ बड़े लोग आते हैं मगर समझ ना आई तो आना फिर और है, लेकिन माशाल्लाह ये तो समझदार बैठे हैं और इसी वजह से तो ये जो आते हैं हर साल। कोई समझ है तो तब भी, कोई अता है तो तब भी, कोई घूंट जो है वो मैखाना मोहम्मदी का पिया है तब भी, कोई मस्ती का जाम हासिल हुआ है तब भी, ऐसे तो नहीं। लेकिन ये बड़ी बात है कि सोबत कैसे रंग देती है। सोबत ताले तुरा ताले कुनद, कि नेक बख्त की सोबत नेक बख्त बना देती है। और देखें कि मुर्शिद के साथ सोबत और फिर मुर्शिद पे ये ईमान कि पहाड़ को काटना है तो आशिक था काट दिया, पानी का रुख तब्दील किया, पूरे दरिया का रुख तब्दील करके रख दिया। हिम्मत करे इंसान तो क्या हो नहीं सकता। बड़ा काम था, मुर्शिद देख रहा था कि फत्तू कार कह रहा है। फिर वक्त आया कि गारा वो इस धूप में कहा, इधर फत्तू, सीने से लगाया तो फतेह अली बना दिया। फिर लोग उसके पास फैज लेने आते थे। तो बात ये है कि समझ आ जाए तो फिर तो ये सब वही जन्नत की सैर भी है और मैं मार्फत हक भी है। तो समझ ना आए तो फिर एक मजमा है, एक हजूम है। समझ आ जाए तो ये सारे का सारा एक नजूम है, मोहब्बत के नजूम हैं, ये सितारे हैं मोहब्बत के। अल्लाह पाक समझने की तौफीक अता करे। अब आखिर में एक कलाम जो है वो लिखा था एक हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में, ये है। सब दुरूद शरीफ पढ़ लें।
بروح محمد علیہ ہزاروں درود و ہزاروں سلام بروح محمد علیہ السلام. کیونکہ کافی دیر سے بیٹھے سنتے رہے, سننا بھی ایک بہت بڑی بات ہے, پھر اتنا بولنے کے بعد پھر اب ترنم میں پڑھنا, یہ بہت مسئلہ ہوتا ہے. اللہ کی طاقت اور اس کی توفیق کے بغیر بڑا مشکل ہے. میں کوشش کر رہا ہوں, گر قبول افتت زہے نصیب. دنیا میں تو لوگوں کے کتنے ہی سہارے ہیں, دنیا میں تو لوگوں ہی سہارے ہیں, دنیا میں تو لوگوں کے کتنے ہی سہارے ہیں, ہم تو فقط آقا بس ایک تمہارے ہیں, ہم تو فقط آقا بس ایک تمہارے ہیں, دنیا میں تو لوگوں کے اس در سے ہی کھاتے ہیں, اسی در سے جو پاتے ہیں, اس در سے ہی کھاتے ہیں, اسی در سے جو پاتے ہیں. ازلوں سے ہمارے تو, ازلوں سے ہمارے تو اسی در پہ گزارے ہیں, ازلوں تو ہمارے بس اسی در پہ گزارے ہیں, دنیا میں تو لوگوں کے کتنے ہی سہارے ہیں, دنیا میں تو لوگوں. ایک بار جو مرشد نے مجھے ہنس کے جو دیکھا تھا, ایک بار جو مرشد نے مجھے ہنس کے دیکھا تھا, اب دیکھوں میں جس بھی طرف, اب دیکھوں میں جس بھی طرف سب ان کے نظارے ہیں, اب دیکھوں میں جس بھی طرف سب ان کے نظارے ہیں, دنیا میں تو لوگوں کے کتنے ہی سہارے ہیں, دنیا میں تو لوگوں کے. ویسے تو ہر صحابی ان کو تھا بہت پیارا, ویسے تو ہر صحابی ان کو تھا بہت پیارا, لیکن حسنین کریم,
लेकिन हसनैन करीम सबसे ही प्यारे हैं, लेकिन हसनैन करीम सबसे ही प्यारे हैं, लेकिन हसनैन करीम सबसे ही प्यारे हैं। दुनिया में तो लोगों के कितने ही सहारे हैं, कितने ही सहारे हैं। जब से हुआ वाबस्ता एक उनकी नजर से, ये वाबस्तगी का आलम है। मेहना चल रहा है, पीने की कोशिश करें और जीने की कोशिश करें, क्योंकि जो पीता है वही जीता है। ये वो मैं हक है जिसके लिए करबला बपा की गई है। 124,000 पैगंबर इसमें हुसैन बिन मंसूर हल्लाज सरमद गौसे आजम दाता अली हजवेरी लाल शहबाज कलंदर बू अली कलंदर राबिया बस, ये वो मैं है। तो जब से हुआ वाबस्ता एक उनकी नजर से, अब हर जहां में मेरे, अब हर जहां में मेरे वारे इने आरे हैं, अब हर जहां में मेरे वारे इने आरे हैं। दुनिया में तो कितने ही सहारे हैं, कितने ही सहारे। मकता है ये, अब देखता हूं मैं उन्हें हर जर्रे में अब देखता हूं मैं उन्हें हर जर्रे में मामूद, अब कितने ही ऊंचे मेरे, अब कितने ही ऊंचे मेरी किस्मत के सितारे हैं, अब कितने ही ऊंचे मेरी किस्मत के सितारे हैं, अब कितने ही ऊंचे मेरी किस्मत के सितारे हैं। दुनिया में तो लोगों के कितने ही सहारे हैं, दुनिया में तो लोगों के। अभी जो मैंने वज़ाइफ बताए हुए हैं इन पे सख्ती से कर बंद रहना है, जो जो कुछ कहा है इसको ज़हन में रखना और समझना है। और एक ही बात है, अगर तुम्हें तसव्वुर सही पक्का हो गया तो बाकी सारे काम पक्के होते रहेंगे। सही यकसुई मिल गई किसी हर एक और चीज़ से, जान बच गई, तो फिर इंशाल्लाह ये जान जाने आफरी की है, फिर ये जान जानदार है, फिर ये जान शानदार है। तो अपनी एक यकसुई और एक नुक्ते पे अपने आप को कायम रखना है। ये जो कुछ भी बयान होता है, ये जो कुछ ये शायरी है, जो कुछ भी है, ये मैंने कहा ना कि उनकी एक नज़र ने ये कमाल किया कि ये सारा ही जो भी ये
علم ہے، کلام ہے، بیان ہے، یہ سلسلہ ہے، نظام ہے، فیوز و برکات ہیں، یہ ساری کی ساری اس نگاہ ناز کے اندر چھپی ہوئی ہے۔ کیونکہ جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، اور آقا تم نے خرید کر مجھے انمول کر دیا، تم نے خرید کر مجھے انمول کر دیا۔ جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، تم نے خرید کر مجھے انمول کر دیا، تم نے خرید کر ایسا مول لگایا کہ اب کوئی اور مول لگا ہی نہیں سکتا۔ تو یہ سارے کا سارا اس نگاہ پاک کا اثر اور اس کے طفیل ہے۔ اللہ پاک آپ کا یہ جو یہاں بیٹھنا ہے اس کو قبول کرے، جو وظیفہ جن کا مکمل ہو گیا ہے وہ ٹھیک، جن کا نہیں ہوا گھر جا کے مکمل کریں، اس کے بعد ایک تسبیح پڑھتے رہیں۔ تو یہ بہت اعلیٰ وظیفہ تھا، سارے وظیفے اعلیٰ تھے۔ اس میں میں نے آپ کو بتایا کہ ہر تنگی کا حل ہے اگر صحیح خلوص نیت سے آپ پڑھیں گے، انشاءاللہ آپ کی تنگیاں دور ہو جائیں گی۔ باقی ہر وقت میں نے پہلے کہا کہ فقیر وہ ہے جو ہر کسی کا، ہر قسم کا، ہر وقت فائدہ سوچے۔ ہم نے تو ہر وقت فائدہ ہی سوچنا ہے۔ جو سچا مرید ہو اس کو کہنے کی ضرورت بھی نہیں، اپنا دھیان اور تصور درست کر لے تو انشاءاللہ اس کا کام بننا شروع ہو جاتا ہے۔ باقی کسی کا کوئی مسئلہ اگر بن جائے تو شعیب کے پاس نمبر ہے، کال کر کے اس کو بتا دیا کرو کہ یہ مسئلہ ہے، بس دعا ہو جاتی ہے اور پھر ساتھ دوا بھی ادھر سے ہو جاتی ہے۔ متعدد بار ایسے ہوا کہ کال آئی، دعا ہوئی اور ادھر دوا ہو گئی، متعدد بار ایسا ہوا۔ تو جو بھی مرید ہیں، چونکہ اتنے دور دراز، کراچی، حیدرآباد، سندھ، کہاں دور دراز سے، تو وہ لوگ آ تو نہیں سکتے فوراً ایٹ ونس، بعد میں تو آنا چاہیے، آتے بھی ہیں، لیکن فوراً اپنی کال ملائی اور شعیب کو، یہ جو خادم دربار ہے، اس کو پیغام دے دیا، وہ فوراً مجھے جو ہے وہ کال کر کے آگے بتا دیتا ہے یا مل کے بتا دیتا ہے کہ یہ مسئلہ ہے، سیریس ہے یا نہیں ہے، جو بھی بال جو بھی ہے، پھر وہ دعا ہوتی ہے اسی وقت، اور ظاہری و باطنی دونوں دعائیں، اور اللہ پاک کرم کرتا ہے۔ باقی جو اللہ پاک چاہتا ہے وہ بہتر ہی چاہتا ہے، جو اللہ چاہتا ہے وہ کرتا ہے، لیکن یہ ہے کہ دعا جو ہے، حضور نے فرمایا دعا مخل عبادہ، ساری عبادت کا نچوڑ اور مغز جو ہے وہ دعا ہے، مغز دعا ہے۔ جب اس وجہ سے کسی کو کوئی مسئلہ ہو تو فوراً اس سے رابطہ کر کے بتا دیا کریں۔ باقی اپنے اپنے حلقے میں جو محافل کا انعقاد کیا گیا ہے لیڈیز اور جینٹس دونوں کے لیے، اپنی اپنی محفلوں کا خاص خیال رکھا کرو۔ جس کے گھر ایک ریوالونگ محفلیں ہیں ساری، جس کے گھر محفل ہو وہ اپنے پورے محلے میں دعوت دیا کرے اور سب کو بلا کے محفل میں شریک کیا کرے، اور مشن کی بھی دعوت دو، محبت کی بھی دعوت دو، ذکر کی بھی دعوت دو۔ معنی ایک ہی ہے کہ اللہ کے ذکر کے لیے دعوت ہے۔ تو اللہ پاک کامیاب کرے اور جو جو نیک مقاصد ہیں وہ پورے کرے، جس کی جو سختیاں ہیں ان کو وہ دور کرے۔ بہت سارے ایک ایسے مسائل ہوتے ہیں بچیوں کے، رشتوں کا، تو جب بھی یہ رشتہ کرنا ہو تو پہلے دیکھ لو کہ بندے اچھے ہیں یا برے ہیں، معاشرے میں پتہ چل جاتا ہے، اور سب ان کے پھر اپنا بھی عقیدہ جو ہے وہ بھی دیکھو، اگلے کا عقیدہ بھی دیکھ لو۔ اور پھر اس کے علاوہ یہ ہے کہ جو مشن میں نے سونپا ہوا ہے، کلمہ شریف، درود شریف کا ورد ہے، دیگر، یہ بھی پڑھنے ہوتے ہیں، پھر بعض لوگ ان سے روکنا شروع کر دیتے ہیں محفلوں سے، یہ وہ۔ یہ پہلے ان سے ڈیسائیڈ کرنا چاہیے کہ ہم مسلمان ہیں، ہم اللہ کا ذکر نہیں چھوڑ سکتے، مقدر اللہ کے ہاتھ میں، وہ بہتر کر سکتا ہے۔ تو اچھی طرح ان کو جو ہے دیکھ کے رشتے کرنے چاہیے۔ بعد میں اتنی بچیوں کے مسائل ہیں کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ بہت ساری ایسی بچیاں بیچاری خوار ہوتی رہتی ہیں، بس اللہ ہی ہے، کرم فرمائے اس امت پہ۔ مسلمان بھی کہلواتے ہیں، کلمہ پڑھتے ہیں، لیکن ظلم اور زیادتی کا بازار بھی گرم ہے۔ اللہ پاک نجات دے ایسے بندوں سے۔ چونکہ آخری نشست ہے، پھر بھی کسی کی کوئی بات ہے، اور یہاں انتظامیہ کو میں نے کہہ دیا تھا، کوئی انتظامیہ سے کسی کا کوئی اعتراض یا کوئی
ایسا مسئلہ ہے تو وہ بھی دیکھ لیں کہ وہ بھی بندے ہیں، رات دن بیچارے تھکتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، اگر کسی سے اگر کوئی زیادتی کسی پہ ہوئی ہو تو ان سے بھی محبت کریں، وہ آپ سے محبت کریں، ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھیں اور ایک دوسرے سے پیار کرنا سیکھیں۔ انتظامیہ کو کہا تھا کہ اپنی طرف سے اچھا سلوک کیا جائے، لیکن اگر کسی نے کسی کے ساتھ برا سلوک کیا ہے تو وہ فوراً اس سے سوری کر لے، اللہ سے معافی مانگ لے، انشاءاللہ اس کی خطا دور ہوگی۔ اور بندے جو آتے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ بھی، اگلے بھی بندے ہیں، ان سے بھی پیار کریں۔ تو آپس میں یہ چونکہ پیار کا مشن ہے، لو مشن ہے، محبت مشن ہے، تو آپس میں سب نے مل کے رہنا ہے۔ ہر سال بھی ملتے ہو، سال میں دو اجتماع ہوتے ہیں، یہ چلہ بھی ہوتا، پھر مختلف گھروں میں بھی آنا جانا، وہاں بھی ملاقات ہوتی ہے۔ تو یہ ایک خانوادہ، ایک قادریہ قلندریہ جو ہے، ایک پورا خاندان ہے، ایک سارے اس خاندان کے فرد ہیں، تو ان کا آپس میں میٹنگ بھی ہوگی، ملاقات بھی رہتی ہے، سارے کام، تو ایک دوسرے کا خیال بھی رکھنا چاہیے اور اپنے میں پیار کو ہی پھیلانا چاہیے۔ باقی ہم سب سے پیار کرتے ہیں، کوئی کس قسم کا ہے، کہ کسی نسل کا ہے، کسی مذہب و مسلک، کسی ہمیں اسے نہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایک انسان ہے اور ہم اس کو بطور انسان ہر ایک سے پیار کرتے ہیں۔ آئی لو یو اینڈ آئی لو یو آل۔ مائی لو فار آل، لو یو اینڈ لو یو آل، لو فار آل، دس از دا لو ورڈ، ٹوٹلی لو ورڈ، اینڈ آل پیپل آر سٹنگ ہیئر، دیز آر لو برڈز۔ بس بات یہی ہے کہ جو میں بات سمجھانا چاہتا ہوں اس کی ہی طرف توجہ ہو اور اسی پہ مکمل توجہ یکسوئی اور اس نقطے پہ ہو، پھر آنے اور جانے کا مقصد مل بھی جائے گا اور حل بھی ہو جائے گا۔ اب انشاءاللہ چونکہ جامعہ کا کام بہت اعلیٰ سطح پہ ہو رہا ہے، اب ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس میں آگے جو ہے تعلیم جو دوسری ہے وہ بھی دی جائے، اور خاص کر جو کتابی ہے، درس نظامی اور یہ بھی ساتھ شروع کیا جائے، تو اس پہ بھی ہم کوشش کر رہے ہیں۔ اب اس وقت جو حافظ سلیم ناصر صاحب ہیں، انہوں نے بہت اچھی تجوید کے ساتھ وہ قرآن پڑھاتے ہیں، تو بچے بہت زیادہ ہو گئے تھے، پھر اس سے اوپر جو آ رہے ہیں ان کو بھی ہم ایڈمیشن نہیں دے رہے، نیو ایڈمیشن جب دیں گے تو پھر نیا ٹیچر بھی رکھنا ہے، تو انتظام تو سارا مدرسہ اس کو بڑا بنایا، پانچ کمرے اوپر بھی بنا دیے ہیں، ابھی اس کی اور ایکسٹینشن بھی کرنا چاہ رہے ہیں۔ میرا یہ انشاءاللہ ارادہ ہے کہ اسی جو جامعہ ہے اس کو کالج کی سطح تک لیا جائے اور آگے پھر یہ یونیورسٹی کی سطح تک اس کو، میرا ارادہ تو ایسا ہے کہ یہاں ایک مستوار یونیورسٹی پوری بنے جہاں پہ دین کا علم بھی ہو، دنیا کا علم بھی ہو، کمپیوٹر کا ہو، سائنس کا ہو، یہاں سے انجینئر اور سائنسدان بھی ہوں، یہاں سے پورا وہ بھی ہو، اور ادھر صوفی بھی ہوں، درس تصوف، جیسے ابھی یہ بچے سارے ادھر ہی ہیں چلے میں، ان کو گھر نہیں جانے دیے، ابھی یہاں سے فوراً چونکہ مدرسے دوبارہ کرونا کی وجہ سے بند ہیں تو ان کو کل ہی اپنے اپنے گھروں میں چلے جائیں گے، پورے پاکستان سے آئے ہوئے ہیں بچے، تو ان کو بھی کہا کہ تم نے یہ سے روزہ اٹینڈ ضرور کرنا ہے، یہ ان کے لیے درس تصوف ہے، پھر وہاں بھی ان کی ادبی کلاس ہوتی ہے، ابھی بچے نے بہت اچھی تقریر کی ہے اور قرآن شریف بھی جو پڑھ رہے ہیں تجوید کے ساتھ بہت اچھا، اس وقت اپنا جو جامعہ ہے بہت اچھا رزلٹ پیش کر رہا ہے۔ حافظ سلیم ناصر صاحب کی بہت زیادہ محنت شامل حال ہے، اور یہ علامہ کاشف صاحب کی بھی محنت اس میں ہے، اور پھر حافظ نوید صاحب ایک خاموش کردار ہے، جتنی تعمیرات ہے وہ حافظ نوید صاحب کرواتے ہیں، مدرسے کی ساری تعمیرات جتنی بھی ہیں حافظ نوید صاحب، سیل سینٹر بھی انہوں نے بنایا ہوا ہے، یہ ریکارڈنگ وغیرہ ایڈٹ کرنا، یہ بھی سارا، کتابیں پرنٹ کروانی، تعمیرات کروانا، بہت اہم ڈیوٹی حافظ نوید صاحب پہ ہے۔ اور عمرے کا جب ہمارا پروگرام ہوتا ہے تو اس میں بھی مین یہ ہے، جو محرم الحرام کا عرس گزرا ہے ابھی جو تین مہینے پہلے، جتنے عرس آج تک ہوئے ہیں، جتنے عرس، سب عرسوں سے بڑا عرس وہ عرس محرم کا تھا، امام حسین علیہ السلام کا عرس سب عرسوں سے بڑا تھا، یہ جو عرس ہونا تھا یہ اور زبردست ہونا تھا، لیکن کرونا کی وجہ سے ہم نے دیکھا حکومتی اقدامات کے تحت پھر ہم نے اس کو منسوخ کیا، انشاءاللہ اب نیکسٹ ایئر ہوگا۔ اور اگر دیکھا جائے تو یہ ذکر و فکر یہ بھی عرس ہی ہے، یہ ذکر و فکر یہ بھی عرس ہی ہے، اور اصال ثواب جہاں ختم خواجگان ہو چکا ہے اور اس کا اصال ثواب بھی جو ہے وہ ہو چکا ہے، آج پھر جو ہے اینڈ پہ ابھی ختم پڑھیں گے اور اس کا اصال ثواب پیر صاحب کی روح کو پہنچا دیں گے انشاءاللہ۔ اور اسی عرس کے ساتھ جو ہے والدہ محترمہ ان کی برسی بھی ساتھ ہی ہوتی ہے،
تو اس میں عیسیٰ علیہ السلام پھر ان کو بھی ساتھ ہی ہو جاتا ہے. ہزاروں درود و ہزاروں سلام بروح محمد علیہ السلام. ہزاروں